अपने बच्चों के साथ इस तरह की गलती भूल कर भी ना करें। अगर मौसम बदलते ही आपके बच्चे को सर्दी, खांसी, बलगम जैसी समस्या होती है तो उसके लिए अजवाइन और लहसुन की एक पोटली बनाएं और बच्चे की छाती और पैरों के तलवे की मालिश करें। याद रखें, पोटली ज़्यादा गर्म होनी चाहिए, इससे उसकी बॉडी अंदर से हील होगी और सर्दी, खांसी, बलगम जैसी समस्याओं से उसे जल्दी राहत मिलेगी। आप लोग गंदी वीडियो को बहुत शेयर करते हो। इस वीडियो को अपने घर की माताओं बहनों के साथ जरूर शेयर करें और हमें फॉलो भी।